कप कैसे चढ़ाया था ये देखे आप लोग। ये आप लोग ऐसे पलटी कर लें कप को और बाहर से सिलाई मारना है, बढ़िया से पलटी कर लेंगे। ये आप लोग ऐसे सिलाई मारेंगे पूरा गोल गोल घुमा के, जैसे इसमें मार के आप लोग को दिखा रहा है, ऐसे ही आप लोग भी गोल मारेंगे। इसी तरह से राउंड पूरा घुमा लेंगे एकदम। और ये लब में मारा जा रहा है पूरा फिनिशिंग के साथ। ये आप लोग देखो हो गया। ये आप लोग देखो पूरा कप हम चढ़ा के पूरा फिनिशिंग दिखा दिए आप लोग को। ऐसा ही कप चढ़ाया जाता है। ठीक है दोस्तों।